वेलकम टू माय चैनल गाइस। और ये मेरा सेकंड वीडियो है, तो सबको मेरा नमस्कार। तो आज हम करने वाले एक प्रोडक्ट का रिव्यू। तो वो प्रोडक्ट है हमारी आज मसाज गन। और इसी तरह वीडियो में बने रहने के लिए प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और मज़ेदार वीडियो के लिए। तो गाइस शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो और अब हम रिव्यू देते हैं कि हमारा मसाज गन प्रोडक्ट कैसा है। आपके सामने आप डिब्बा देख सकते हैं जो कि फुल फ्रेश नया है। यहाँ पर कुछ साइड में इंस्ट्रक्शन सब है। एंड गाइस ये बहुत लाइक नॉइज़ कैंसलेशन इसमें बहुत बढ़िया है गाइस, आप देख सकते हो इसमें। एंड इसका बैटरी बैकअप भी बहुत अच्छा है। तो गाइस इसको खोलने तो गाइस आप लोग देख सकते हो लाइक एक मशीन मैंने और 4 टाइप के कुछ लाइक डिवाइस है, क्या है पता नहीं, हम देखते हैं। और आप ये मशीन हम देख सकते हो जो कि बहुत अच्छी है, ब्लू कलर है इसका। इसको साइड में रखते हैं। और एक ये मसाज के लिए एक टाइप है लाइक इंस्ट्रूमेंट। टोटल 4 टाइप के इंस्ट्रूमेंट है। एक ये और एक और ये टाइप का, और एक एकदम फ्लैट वाला भी है। तो गाइस अभी हम टेस्ट करने वाले हैं कि लाइक व्हाट एक्चुअली है, अच्छा प्रोडक्ट है कि नहीं 999 में। तो ऐसा फॉर एग्जांपल मैं फर्स्ट ये डाल रहा हूँ इसमें। इसको चालू करने के लिए 3 to 5 सेकंड होल्ड करना और एक ब्लू लाइट आई आप देख सकते हैं। और गाइस चालू हो चुका है। एंड इसको बंद करने के लिए बहुत सिंपल टाइप है, आपको 5 to 6 सेकंड होल्ड करना और ये बंद हो जाता है। आप देख सकते हैं ये बंद हो चुका है। ये वाला डाल के देखते हैं, आई थिंक ये बहुत अच्छा होगा। अगेन 5 सेकंड होल्ड एंड यू गॉट इट। चालू हो चुका है और आप देख सकते हो।